अभी तक आप लोग दुबई प्लेन से जाया करते थे, लेकिन अब आप ट्रेन से भी जा सकते हैं। लेकिन ये ऐसी वैसी ट्रेन नहीं है, ये सुपर स्पीड अंडर वाटर ट्रेन होने वाली, जो कि मुंबई और दुबई के बीच में समुद्र के बीच चलाई जाएगी। ये मात्र आपको 2 घंटे में दुबई पहुंचा देगी, जो कि प्लेन से भी कम समय लगने वाला है। ये 2000 किलोमीटर अंडर वाटर टनल बनने वाला है, जो कि आपको दुबई तक पहुंचाएगा। अब आप सोच रहे होंगे दुबई इतना पैसा क्यों खर्च कर रहा है और दुबई इंडिया का क्या फायदा है इसमें, तो उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसको बनाने का मकसद इंडिया और दुबई के बीच में एक बिजनेस को बढ़ावा देना। जैसा कि आपको पता है इंडिया में पेट्रोल की कमी है और दुबई में पानी की कमी है। इस ट्रेन के साथ 2 पाइपलाइन और डाली जाएंगी, जिससे कि इंडिया का पानी दुबई जाएगा और दुबई से कच्चा तेल इंडिया आएगा।